सो हे फैमिली, वेलकम इन माई चैनल। सो आज हम करने वाले हैं जिसकी भी गाड़ी में साउंड आता होगा, चेन का जो आवाज़ आता है ना। अभी मेरी गाड़ी चल गई है 11,000 समथिंग। ओके, 11,000 समथिंग चली है, बता दूंगा मैं आपको। तो 11,000 चली है, तो 11,000 के बाद प्रॉब्लम आती ही आती है चेन की। अगर आप उसे अच्छी से रखते होंगे, उसके टेक केयर करते होंगे उसकी, आप लुब्रिकेशन चेन लुबिंग करते होंगे, तो आपको आगे जाके प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन अगर आपने नहीं किया, अच्छे से नहीं रखा, तो वो प्रॉब्लम आता है। लेकिन अभी मैंने 1500 या 2000 किलोमीटर हो गए, तो तब से लुब्रिकेशन नहीं किया है, करके आवाज़ आ रही है। मैंने जानबूझ के किया फैमिली, क्योंकि मुझे पता था ये काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम है, तो इसलिए हम भी ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं। तो आइए सॉल्व करते हैं और देखते हैं क्या मैं करने वाला हूँ, क्या नहीं करने वाला हूँ। चलिए। तो दोस्तों, हम पहुँच गए अपने गाड़ी के पास। ये हमने काफ़ी दिन हो गए धोया नहीं, वैसे ही पड़ी हुई है। और हाँ, वो मैंने गलती से बोल दिया था 11,000, 12,000 चलिए देख लो। सो 12,094 चली है अपनी गाड़ी। तो अभी हम वॉशिंग करेंगे। बहुत गंदी हो गई है, काफ़ी दिनों से खड़ी थी, 4-5 दिनों से। तो अभी हम वॉशिंग करेंगे। और जब हमने सर्विसिंग की थी ना, तब ये गाड़ी थी ऑलमोस्ट 9,800, मतलब ऑलमोस्ट 10,000 किलोमीटर चली थी। तो अभी जब सर्विसिंग कर दी हमने, जो मोटूल का ऑयल डाला था, तो वो ऑयल के बाद में अभी चली है ये ऑलमोस्ट 2,000 किलोमीटर। ओके, 2,000 किलोमीटर चली है। तो ये मोटूल का जो इंजन ऑयल हमने डाला है, इस पर भी रिव्यू आने वाला है, जल्दी आएगा, तो इसलिए सब्सक्राइब करके रखिए, ठीक है। तो चलिए अभी वॉशिंग करते हैं। तो गाइज, अभी हम वॉशिंग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इसमें जो जितना भी 20%, आप समझ लो 20% अगर मिट्टी धूल होगा तो वो निकल जाती है, ठीक है। तो अभी वॉशिंग करते हैं और फिर मिलते हैं आपको। तो दोस्तों, अभी हम बैठ गए हैं नीचे, और ये है अपने पास पेट्रोल, जो अपने गाड़ी से ही निकाला है हमने। और ये है अपनी, जो भी आप कह लो, इसमें हम पेट्रोल डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे, क्योंकि हमको थोड़ा ज़्यादा बड़ा कुछ मिला नहीं, तो इसलिए ये हमने बाउल ले लिया है, टूट वगैरह जाएगा। तो ये है ऑयल, तो ऑयल मिक्स करेंगे हम। हाँ, तो और एक बात बताना चाहता हूँ मैं आपको, ये चेन क्लीनर था। तो अपन ये पहले मैं यही यूज़ करता था, और शायद आप भी यूज़ करते होंगे, किसी दूसरे ब्रांड का यूज़ करते होंगे, लेकिन मैं रॉयल एनफील्ड का ही करता था। तो ये चेन क्लीनर है, और इसी कंपनी का चेन लुब्रिकेशन करता था। और आपको पता होगा, आप मेरे ओल्ड सब्सक्राइबर होंगे तो आपको मालूम होगा, मैंने वीडियो डाला था अपने यूट्यूब चैनल पर। अगर आपको चाहिए होगा तो मैं आई बटन में दे दूँगा। तो ये नहीं यूज़ करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है अपने को। अभी हम यूज़ करने वाले हैं पेट्रोल और ऑयल, क्योंकि इससे क्या होता है, ऑयल से अंदर। चलिए हम करते करते बात करते हैं आपसे। आइए प्रोसेस देखिए। अभी आप मिक्स ऑयल डालेंगे पहले, बस बहुत हो गया, ज़्यादा हो गया ये ऑयल, इतना ही चाहिए। अभी थोड़ा पेट्रोल डालते हैं, ठीक है, और इसे मिक्स करते हैं हम। ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना, थोड़ा पानी पानी रहा तो भी चलेगा। ये देखो फट भी गया, लगा ही मेरे को ये होगा। तो हम अभी क्या करते हैं, दूसरा कुछ लेते हैं, ठीक है। और हाँ, आप मेरी चेन की पहले की हालत देख लो। अभी तो हमने वॉशिंग की तो थोड़ी बहुत क्लीन हो गई थी एकदम, मतलब जंग भी नहीं लगा था, लेकिन तो भी आवाज़ बहुत आ रही है। वो भी आवाज़ भी सुना दूंगा मैं आपको। पहले आपको आवाज़ सुना देता हूँ, फिर ये अपन लगाते हैं उसको। सो फैमिली, अभी हम शुरू करते हैं अपनी गाड़ी, और इसका आवाज़ सुनिए। बहुत गंदा तो नहीं आता, लेकिन इरिटेटिंग है, क्योंकि मेरे दोस्त को भी मालूम है, जो हाथ में कैमरा पकड़ के है। आवाज़ आता है भाई, थोड़ा थोड़ा तो भी आता है, ऐसे तो नहीं आएगा, लेकिन मैं आपको ब्रेक दबा के बताऊँगा, और थोड़ा बहुत तो आएगा। चलो करते हैं चालू। अभी 4-5 दिनों के बाद में हम चालू कर रहे हैं गाड़ी। तो अभी हम डालते हैं गियर और देखते हैं। देखो आवाज़ आ रहा है। आवाज़ कर रही है।
मार के बताऊंगा। ठीक है, मैं देखा कैसा आवाज़ है, तो वापस एक बार है। सो ये प्रॉब्लम थोड़ी ज़्यादा आ रही है मेरे को, तो अभी देखना पड़ेगा। अगर इससे सॉल्व हो गई तो सर्विसिंग में जाने का कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि गाड़ी चलते चलते वक्त आवाज़ आ रहा, अगर करने के बाद भी आवाज़ आया तो फिर अपन सर्विसिंग को दिखाएंगे, या फिर ये अभी ट्राई करके देखेंगे। तो चलिए। सो गाइज़, अगर आप सोच रहे होंगे चेन लूज़ है या कुछ ढीली होंगी करके कुछ प्रॉब्लम होगा, लेकिन नहीं। ये देखो बहुत टाइट है, इतना प्ले रहता ही है कौन से भी चेन में। ये देखो तो भी बहुत कम प्ले है, इससे थोड़ा ज़्यादा प्ले रहता है, लेकिन इट इज़ गुड। ये टाइट है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो अपन ये इस्तेमाल करके देखेंगे अभी ऑयल और पेट्रोल का। सो गाइज़, अभी अपने को कटोरा मिल गया है, बाउल मिल गया है, और अपन इसमें इस मिक्सचर को इसमें डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ठीक है, पेट्रोल और ऑयल। ओके, तो अभी इसको, ठीक है, ठीक ठाक हो गया। अभी इसको इसमें चेन में अपन यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे साइलेंसर होने के कारण हम यहाँ से इसको ऐसा लूज़ करेंगे। ठीक है, और मैं इसे घुमाऊंगा। ओह शिट, गियर में है गाड़ी, 2 मिनट। सो गाइज, ये मेरा हाथ उल्टा गिर रहा है, लेकिन तो भी हम करेंगे, हम पीछे नहीं हटेंगे। हम उनमें से नहीं जो पीछे हट जाते हैं। I'm not interested यार, मुझे सुनना ही नहीं है। तो चलिए, ठीक है, इसे घुमाते हैं और क्लीन करते हैं। तो इससे क्या होता है दोस्तों, जो भी ये जो है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि पेट्रोल नहीं डालने का, पेट्रोल नहीं करने का, यूज़ तो करने का ही नहीं पेट्रोल। लेकिन अगर आप ऑयल के साथ पेट्रोल यूज़ कर रहे होंगे तो फिर चल जाता है काम। तो मतलब इसमें जो है पेट्रोल तो वेपराइज हो जाएगा, लेकिन जो ऑयल के ये पार्टिकल्स है वो इसमें चले जाएंगे। तो उससे क्या होगा, लुब्रिकेशन और स्मूथ हो जाएंगी। तो वही। सो ये देखो दोस्तों, कितना गोरा था अभी कितना काला हो गया है ना। तो हमने इसे साफ़ किया ना, उसके कारण वो काला हो गया। तो इतनी क्वांटिटी में लेना है, ज़्यादा भी नहीं लेना है, क्योंकि वो बच जाएगा तो वो फेंकने में आएगा। तो इसलिए तो ये अभी अपन और इस्तेमाल करने वाले हैं, ये ख़त्म हो जाएगा पूरा। ठीक है, तो ये देखो पूरी अपनी चेन जो है पूरी लूब हो गई है। लूब नहीं कह सकते, क्लीन कह सकते हैं। तो क्लीन प्लस लूबिंग हो गई है अपनी चेन की, है ना। और यहाँ पे जितना भी कचरा है इसे भी निकालेंगे हम, क्योंकि इसके कारण भी बहुत आवाज़ आ रही है, उसे भी निकालेंगे। ठीक है, चलो। सो अगर आपके पास साइलेंसर लगा होगा, अगर आपको निकालने का नहीं होगा साइलेंसर, तो अपने ऐसा लगाना पड़ेगा। देखो, उठ के, ठीक है, उठ के इसको ऐसे लगाना पड़ेगा। ठीक है, और इसे घुमाना पड़ेगा। ठीक है, थोड़ा और लेना और लगा देना। और इसके बाद में गाड़ी स्टार्ट करनी है, क्योंकि जितनी भी डर्ट है वो पूरी उड़ के निकल जाएंगी। किसी को भी पीछे खड़ा मत रखना, क्योंकि उसके पूरे शरीर पे पेट्रोल और ऑयल उड़ सकता है। ठीक है। सो फैमिली, ये हो गया ख़त्म, हमने सब इसमें डाल दिया है, लगा दिया है। तो अभी इसे स्टार्ट करते हैं। और ये देखो, हाथ भी गंदे हो गए और सब निकल गया। और ये नीचे देखो, ये सब गंदे पार्टिकल्स है जो इसमें से गिरे हैं। डस्ट जो था इसे जो चिपकी हुई थी वो सब नीचे गिर गई। तो अभी हम स्टार्ट करेंगे गाड़ी और देखेंगे, और ज़्यादा डस्ट उड़ेगा बिल्कुल पीछे, वो भी देखेंगे। तो चलिए, मैं हात धो के आता हूँ तब तक। तर माझी घरची मित्रमंडळींनो, माझी घरची फॅमिली, हे आमची मातृभाषा आहे आणि आम्ही गाड़ी स्टार्ट करणार आहे। मतलब हम गाड़ी अभी चालू करने वाले हैं। तो और पीछे से आप मेरे को बताना कमेंट में कि मैं मराठी बात करते जाऊँ या हिंदी। ठीक है, तो चलिए चालू करूया आपण। आणखी गिअर टाकते, हा माझ्या बुलेटचा आवाज आहे, आणखी चेनचा पण
अभी जब मैंने गियर डाला तो उसमें एकदम स्मूथ गियर गिरा, क्योंकि वो अभी जो हमने चेन क्लीनिंग की ना, ये उसका इफ़ेक्ट है जो गियर स्मूथ गिर रहा है। तो अभी हम करते हैं चेन को लुब्रिकेशन। क्लीनिंग हो गई है, थोड़ा 10 मिनट के बाद मिलते हैं, क्योंकि उसे थोड़ा सूखने देते हैं। वो ऑयल जब सूख जाएगा तब अपन वो 90 ग्रेड का ऑयल डालेंगे। आपको बता दूँ मैं, तो ये है 90 ग्रेड का ऑयल। आपको सिर्फ और सिर्फ 90 ग्रेड का ऑयल ही लेना है, क्योंकि ये सिर्फ 50-60 रुपये में मिल जाएगा मार्केट में। अगर आप कौन से भी ऑटोमोबाइल या ऑटो शॉप में जाते हो तो आपको अवेलेबल हो जाएगा, आराम से हो जाएगा। 50-60 रुपये का मिल जाता है। ये मैंने 50-60 रुपये का लिया था, तो आप भी वहाँ से परचेस कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए अभी करते हैं हम। 10 मिनट के बाद मिलते हैं आपको। 10 minutes later. सो गाइस, अभी पूरी की पूरी चेन जो है अपनी वो पूरी क्लीन हो गई है। तो अभी हम लुब्रिकेशन करेंगे। क्लीन जो भी हो गई है, लेकिन हम तो भी एक बार अपने क्लोथ से उसको क्लीन कर लेंगे आज। इससे क्या होगा, और ज़्यादा क्लीन हो जाएगी। और फिर हम 90 ग्रेड का ऑयल डालेंगे इसमें। ऑलमोस्ट क्लीन हो गई है ये। ठीक है, देखिए तो भी बहुत कुछ डर्ट्स है इसमें, डर्ट्स, धूल, मिट्टी, जो भी आप कह सकेंगे। सो बहुत केयर करनी पड़ती है चेन की। हम बोलते हैं कि कुछ ज़रूरत नहीं है, लेकिन बहुत ज़रूरत रहती है। इसी के ऊपर अपनी गाड़ी चलती है, तो इसलिए देखिए इतना क्लीन करने के बाद भी अभी भी है उसमें, तो भी हम करेंगे और फिर हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में। देख लीजिए आप, क्लीन हो गई है पूरी, ऐसा नहीं कुछ डर्ट्स है कुछ है, पूरी क्लीन हो गई है। और ये जो आपको बेरिंग्स दिख रहे हैं ना, ये फ्रीली घूमने चाहिए। ओके, ये देखिए है ना, घूम रहे हैं कि नहीं? हाँ, ये घूम रहे हैं, क्योंकि ये इसमें अभी चेन्स पॉकेट में होने के कारण नहीं घूम रहे। आपको ऊपर आइए, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे घूम रहे हैं ये, देखिए ये घूम रहे हैं, पूरे घूम रहे हैं। ठीक है, ये पूरे के पूरे ऑल रोलिंग में। अगर ये रोलिंग जाम हो गई तो इसका मतलब है आपकी चेन ख़त्म हो गई है, मतलब फिनिश। आपको चेंज करने का वक्त आ गया। ये देखो घूम रही है पूरी, ये देखो एकदम फ्रीली घूम रही है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। आप सोच रहे होंगे मेरा ऑयल का ये है करके, लेकिन मैं आपको पोंछ के बताता हूँ। ये देखिए पूरा घूम रहा है, क्योंकि मेरे हाथ को महसूस हो रहा है। देखिए है ना, पूरा घूम रहा है। तो अभी सो गाइस, अभी हमने चालू कर दी है गाड़ी और 90 ग्रेड का ऑयल डालने वाले इसमें। तो यहाँ से डालना है आपको, और जिसको मुंह होगा ना, पहले एक साइड से डालो। ठीक है, अभी बीच में से डालो। और अभी साइड से डालो, उस साइड से। फिर तीनों साइड से डालो जिगजैग मोशन में। और ये हो गई अपनी गाड़ी। ठीक है, अभी मैं आपको इसका आवाज़ सुनाऊंगा कैसी है क्या है। ठीक है, ये हो गई अपनी पूरी चकाचक और लूब हो गई गाड़ी, और एकदम स्मूथ गिरेंगे अभी गियर। वो गियर का प्रॉब्लम भी आता है इससे, क्योंकि हम जब गियर डालते हैं तब बहुत ज़ोर से लाउड आवाज़ आती है खड़ की, तो वो अभी नहीं आएंगी। और जो ब्रेक भी दबा के देखेंगे वो आती है कि नहीं। तो चलिए अभी देखते हैं। सो गाइस, अभी ये जो आपको लॉक दिख रहा है, चेन का लॉक, ये पहले काला हुआ करता था, लेकिन अभी क्लीन करने के बाद सफ़ेद हो गया है। तो अभी हम शुरू करते हैं। इसमें आवाज़ आता है नहीं आता है वो देखेंगे। और ये मेरा दोस्त जो आपने प्रीवियस वीडियो में देखा होगा, करो चालू। चाबी चालू की? ओह, चाबी भूल गए जनाब। हेलो, ठीक है, देखो कितना स्मूथली बिल्कुल गियर गिरा है। आप लगे तो मेरे दोस्त को पूछो स्मूथली गिरा है कि नहीं। हाँ भाई, बहुत ही स्मूथ गिरा है। तो फैमिली, जैसे कि मेरे दोस्त ने कहा कि ये जो गियर स्मूथ बहुत गिर रहे हैं, और क्योंकि जो हमने लुब्रिकेशन किया है चेन में, उसी कारण बहुत स्मूथ गिर रहे हैं गियर। तो गियर का जो पार्ट रहता है ना, वो आधे से ज़्यादा चेन पे निर्भर रहता है कि वो स्मूथ गिरे या हार्ड गिरे।
अगर आप सूखी चेन रखते होंगे, ऑयलिंग नहीं करते होंगे तो वो हार्ड गिरने वाले हैं और आप बहुत आवाज़ करने वाली है चेन। और आवाज़ कब करती है, जब 10,000 किलोमीटर हो जाएंगे ना आपके, तब बहुत भयानक परेशान करेंगे आपको वो चेन। तो फैमिली अभी गाड़ी बंद कर देते हैं, शांति से बात करते हैं। तो ये होता है प्रोसेस जो लुब्रिकेशन हम करते हैं चेन में, इसके कारण आवाज़ नहीं आती। हाँ, मैं आपको और एक बात आपको ब्रेक मार के बताता हूँ। तो गाइस देखा अभी आप लोगों ने कि आवाज़ नहीं आया, ब्रेक दबाने के बाद आवाज़ नहीं आया। अगर आपके इसमें काफ़ी सीवियर प्रॉब्लम होगा, बहुत आवाज़ कर रही होगी चेन, तो क्या हो सकता है, यहाँ पे जो चेन पॉकेट रहता है ना, वो ढीला होने के चांसेस बहुत रहते हैं। ठीक है, हो सकता है। तो आप अगर आपको बहुत प्रॉब्लम हो रही होगी चेन की, तो आप सर्विसिंग में जाके दिखा दीजिए, एक बार शोरूम में जाके दिखा दीजिए ये क्या प्रॉब्लम हो रहा है, उसको उनको पूछिए। लेकिन अभी तो हमारी गाड़ी का फ़िलहाल तो काम अच्छे से हो गया है और हम सक्सेसफुल रहे हमारे काम में। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, जो है हमने जो मोटुल का इंजन ऑयल जो लिया था ना, उसके बारे में रहेगा। चलो बाय बाय। जो हम ये किया मतलब चेन लुब्रिकेशन जो किया हमने, तो